दोस्तों, मेरा नाम है ईशान बत्रा। मैं हरियाणा के एक छोटे से शहर कैथल से आता हूँ और आज की मेरी कविता है हर जूता कुछ कहता है। हर जूता कुछ कहता है। हम शायर लोग हैं साहब, हमारी कंघी, टूथब्रश, जूता सब बोलते हैं। अगर कुछ नहीं बोलता तो बस हमारा बैंक अकाउंट बैलेंस नहीं बोलता। कविता शुरू कर रहा हूँ, हर जूता कुछ कहता है। एक रात सो रहा था मैं कि कमरे से आवाज आई, आज हमसे भी गुफ्तगू कर ले अगर तेरे पास वक्त हो भाई। अच्छा। नजर घुमाई कमरे में, अरे ये कौन बोला? तेरा हम सफर, तेरा हम कदम, तेरा हमराही, तेरा जूता बोला। मेरे सामने पहली बार मेरे जूते ने मुंह खोला। अमेरिका की हंसी वादियों में मुझे जनवरी में बनाया गया और एक शीशे के फर्श पर बड़ी इज्जत से सजाया गया। क्या बात है। ये लंबी लंबी गाड़ियों में मुझे घुमाया जाता था और धूल मिट्टी से दूर एक डिब्बे में लाया जाता था। क्या बात है। वो भी क्या लाइफ थी, वो भी क्या लाइफ थी। पर जब से तूने खरीदा है अपना गणित ही उल्टा सीधा है। मैंने जूते को कुछ पल देखा, फिर सरल स्पष्ट साफ शब्दों में उसे समझाया। बंद डिब्बे में कैद एक कैदी क्या मजे लेगा लंबी लंबी गाड़ियों के। आजादी सबसे जरूरी है जो तुझे दी है मैंने। खुली हवा, खुला पानी, खुला आसमां तुझे दिया है मैंने। क्या बात है। वाह। अपनी आजादी का हवाला देते हुए जूता मुझसे बोला, गले पर ये कसके तस्मे बांध देता है। क्या बात है। ऊपर से बास मारती जुराबे लपेट देता है। बहुत अच्छे। 60 किलो का इंसान मेरे पेट पर खड़ा हो जाता है वाह। और इसी हालत में सारा दिन शहर के चक्कर लगवाता है। कभी कीचड़ चिपका है मुझसे तो कभी बबलगम। क्या बात। पर तुझे परवाह नहीं मेरी। अरे लानत भेजता हूँ ऐसी आजादी पर, या फिर यूं कहूं बर्बादी। क्या बात है। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया ईशान। उसका विरोध करते हुए मैंने ये फरमाया, तू हमेशा रोता रहियो रोंदड़ू कहकर उसको बुलाया। How sweet। इंसान की वजह से ही तू सारा जहां घूम पाता है। कभी लाल किला तो कभी ताजमहल में जाता है, कभी शॉपिंग मॉल तो कभी वाटर पार्क, कभी थिएटर तो कभी क्रिकेट मैच। पर तू कब एहसान मानता है, तू तो बस रोना जानता है। क्या बात है। वाह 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 वाह, बहुत बढ़िया। इतना सब सुनने के बाद जूता बड़े आत्मविश्वास से बोला, अच्छा जी, गया तो था मुझे ताजमहल दिखाने, खुद अंदर हो आया मुझे बाहर उतार दिया। क्या बात है। पहले तो मुझसे तू छोटे छोटे कीड़े मरवाए और पाप करवाए, फिर जब माफी मांगने मंदिर जाए तो खुद अंदर हुआ मुझे सीढ़ियों पर छोड़ जाए। जब तक हम काम करते रहते हैं तुम हमें अपने साथ रखते हो, और जब हम काम के ना रहे तो हमें फेंक देते हो। क्या बात है। पर याद रख, हम जूतों की दुनिया में प्यार होता है, अपनापन होता है, मेल मिलाप होता है। क्या बात। अगर हमारा साथी जूता खो जाता है तो हम उसके बगैर एक कदम भी चलते नहीं। तुम इंसानों की तरह, हम पार्टनर बदलते नहीं।